हरिओम हरिओम। मैं आपको बताऊंगा आज अमरूद के औषधीय गुण। ये अमरूद खाने के तो काम आता ही है, बहुत ही स्वादिष्ट फल होता है ये, और इसके साथ साथ इसके औषधीय गुणों से भरपूर है। खांसी के अंदर अगर इसके छोटे छोटी ऐसी कोपल, छोटे पत्ते की कोपल अगर चबा के खाए जाए तो सीने में जमा बलगम को निकालने का काम करता है और खांसी में राहत प्रदान करता है। और मित्रों, ये जो मोटा फल होता है अमरूद, बड़ा साइज का वाला अमरूद, ये छोटे हैं भी, बड़े साइज वाला अमरूद हो, आधा कच्चा आधा पका, उसको आप आग के ऊपर सेक के अगर खांसी वाले मरीज को खिलाते हैं तो मानिए अशोभनीय लाभ होगा। बहुत ही अच्छा लाभ देता है ये, और मेरा सुपरीक्षित है। कईयों पे मैंने इसको आजमाया है मित्रों, और वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं बना के मैं शॉर्ट बना रहा हूँ। हमारा चैनल पे दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती हो तो मित्रों लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, हर हर महादेव।